नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आज की हमारी इस वीडियो में। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ फ्लिक्स का ये ट्रिपर ब्लूटूथ स्पीकर, जो कि ये 31 वॉट का आउटपुट प्रोवाइड करता है। तो ये कुछ इस तरह से बॉक्स पैकिंग में आपको मिलेगा। तो इसकी साइड में जो है इस स्पीकर के कुछ की फीचर्स आपको यहाँ पे दिए गए हैं, आप पढ़ सकते हैं। नीचे लिखा है अल्टीमेट बेस साउंड। पीछे की तरफ आपको इसके बॉक्स की जो भी प्राइसिंग है, मॉडल नंबर है, यहाँ पे मिल जाएगा। यहाँ पे आपको इसका प्राइस जो है 5499 लिखा हुआ दिख रहा है, लेकिन मैं आपको वीडियो के एंड में इसका प्राइस भी बता दूंगा। इसके अलावा इसके बॉक्स के साइड में यहाँ पे इसके कुछ फीचर्स दिए गए हैं, जैसे कि ब्लूटूथ 5.0, 12 आवर्स का इसका जो बैकअप है, IPX7 की रेटिंग के साथ में ये आपको मिल जाता है। तो चलिए इसको कर लेते हैं फटाफट से अनबॉक्स और देखते हैं कि इसका जो परफॉर्मेंस है वो किस तरह से हमें मिलता है। वैसे मैं काफ़ी एक्साइटेड हूँ इसकी जो परफॉर्मेंस है उसको देखने के लिए, क्योंकि इसका जो आउटपुट हमें यहाँ पे मिल रहा है वो बहुत ही अच्छा मिल रहा है इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से। तो ये निकाल दिया हमने इसका बॉक्स। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे इसका जो ब्लूटूथ स्पीकर है वो मिलता है, तो इसको हम यहाँ से इसको निकाल लेते हैं। काफी भारी लग रहा है ये। ओके, तो इसे हम साइड में रख देते हैं। इसके अलावा हमारे पास बॉक्स के अंदर नीचे की तरफ देखते हैं कि इसमें क्या क्या मिलता है। ओके, तो हमारे पास यहाँ पे इसका जो USB to micro USB केबल है चार्जिंग के लिए, ये मिलता है। इसी के साथ हमारे पास इसका जो ऑक्स केबल है वो भी मिल जाता है, और इसका जो यूज़र मैनुअल है वो भी हमारे पास इसी बॉक्स में मिल जाता है। अगर आप चाहें तो इसके कुछ फीचर्स जो हैं आप इसमें पढ़ सकते हैं, आपके लिए ज़रूरी होंगे। तो ये सब कुछ हम इस बॉक्स में ही रख देते हैं साइड में। जल्दी से हम यहाँ से इसको निकाल लेते हैं स्पीकर को बाहर, और यहाँ पे इसका जो बिल्ड क्वालिटी है वो बहुत ही वाकई में अच्छा हमें मिल रहा है। बहुत ही मजबूत ये स्पीकर दिख रहा है और प्रीमियम क्वालिटी का भी दिख रहा है। तो चलिए इसको जल्दी से हम पावर ऑन कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने इसको पावर ऑन कर लिया है। अगर हम इसके बटन्स की बात करें तो यहाँ पे इसको वॉल्यूम अप, वॉल्यूम डाउन का बटन मिलता है, प्ले एंड पॉज का बटन मिलता है, पावर ऑन ऑफ का बटन मिलता है। इसके साथ आपको चार्जिंग LED इंडिकेटर्स आपको मिल जाते हैं, और इसी के साथ आपको यहाँ पे ये TWS का भी फीचर मिलता है, जिसकी मदद से आप कोई भी फ्लिक्स का जो भी ब्लूटूथ स्पीकर है एज अ स्टीरियो साउंड आप कनेक्ट कर सकते हैं। तो इसके जो बेस रेडियस है दोनों ही तरफ आपको बेस रेडियस मिल जाते हैं। इसके अलावा इसके पीछे फ्लिक्स की ब्रांडिंग है। यहाँ पे इसकी जो मॉडल नंबर और बैटरी कैपेसिटी है यहाँ पे वो मेंशन किया गया है, और इसी के साथ नीचे इसी कवर में आपको इसका जो चार्जिंग पोर्ट और ऑक्सिलरी पोर्ट है यहाँ पे मिल जाता है। माइक्रो USB का ये चार्जिंग पोर्ट है, तो ये आपको मिल जाता है। तो चलिए देखते हैं इसका जो म्यूजिक क्वालिटी है, परफॉर्मेंस है, वो कैसे हमें मिलता है।
तो दोस्तों इसका जो प्राइस है 2,999 रुपये है। ये अमेज़ॉन पे अवेलेबल है। अगर आप इसको लेना चाहते हैं तो मैं आपको इसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप इसको परचेस करना चाहते हैं। अगर इसके प्राइस पॉइंट की बात करें तो 3,000 के अंदर ये स्पीकर आपको बहुत ही अच्छा बेस प्रोवाइड कर देता है। इसके वोकल्स भी बहुत ही क्लियर हैं और इसके साथ आपको IPX7 का रेटिंग मिलता है, जिसकी वजह से ये वाटरप्रूफ बन जाता है, तो पानी का भी इसमें कोई खतरा नहीं रहेगा। इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो बहुत ही अच्छी आपको मिल जाती है। अगर आपके पास कोई भी सवाल है तो मुझे कमेंट बॉक्स में पूछिएगा, मैं उसके आपको जवाब दे दूंगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद जो बाजू में बेल आइकन है उसको क्लिक कीजिए और ऑल पे क्लिक कीजिए, ताकि हम जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करें तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। तो दोस्तों जल्दी ही मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए।